क्रॉस करेंगे फिंगर्स, सांस छोड़ेंगे। इधर छोड़ो, बिल्कुल ढीला। रिलैक्सिंग होता है ना काफी। और ढीला, और ढीला। देखो बैक का कैसा लग रहा है, रेंजेस ही बड़ी होंगी अभी और थोड़ा सा रिलैक्स्ड फील होगा। मेन तो एक्सरसाइजेस है। बहुत बहुत दर्द हो रहा था इनमें ना, ये सारा काम वाम करने की वजह से और बैग उठाने की वजह से मोस्टली। जो पिट्ठू बैग लेकर आया था ना तो वो थोड़ा हेवी था। उसकी वजह स्टार्टिंग स्टेज पे है। अभी आप धीरे धीरे एक्सरसाइजेस करोगे। सी दीज एक्सरसाइजेस आपको करनी ही है क्योंकि आपका सिटिंग जॉब आप जो 9 to 5 कर रहे हो ना, उसके लिए है ये वाली सारी एक्सरसाइजेस। तो अगर आप नहीं करोगे इवेंचुअली यू विल फॉल इन।